सो मैं यहाँ पे आ गया जूस पीने के लिए क्योंकि मैं ट्रेन से कहीं जा रहा था। तो जूस तो भैया ने बहुत बढ़िया बना। फिर हमने स्टेशन से ले ली टिकट, फिर हमने ली भैया से कॉफी। बढ़िया ना, वीडियो बनाता हूँ। ठीक है सर। फिर गैस में लेट चला गया था और मैं एक दूसरी ट्रेन पे बैठ गया हुआ था। अब मैं यहाँ से लेग पीस खा रहा था। फिर उसके बाद जाऊंगा सीधे ऑफिस में। मैं फिर से ऑफिस में जाके मुझे काम करना पड़ेगा बहुत ज्यादा। भाई आज का दिन हो गया, लिफ्ट मिल गई तो चलते हैं सीधे। ब्लॉग अच्छा लगा तो बाय। आज का दिन तो बड़ा मुश्किल था भाई, ट्रेन मिस हो गई, दूसरी ट्रेन पे चढ़ गया, यही हुआ आज तो। अब ऑफिस जाऊँगा, ऑफिस में काम है, परसों निकलना है तो देखने का।